एक छोटे से घर में बेबी पपी और बेबी कैट भाई बहन जैसे रहते थे। दोनों में बहुत प्यार था। सुबह पपी टूथब्रश लेकर बोलता है, उठो वहां, स्कूल का टाइम हो गया। कैट आलसी आवाज में कहती है, पहले दूध उसके बाद पढ़ाई। दोनों साथ बैठकर ब्रेकफास्ट करते हैं, टीवी देखते हैं और कभी कभी थोड़ी सी फाइट हो जाती है, पर रात को सब भूलकर एक ही बेड पर सो जाते। कहानी का सीख, चाहे पपी हो या कैट, प्यार से ही घर बनता है।